वेलकम बैक टू माय चैनल आसास किचन। तो आज हम लेके आए हैं गले में खराश, खांसी, जुखाम का बहुत ही रामबाण इलाज। तो उसके लिए ये चीज़ें हमने ली हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ें हैं। जितनी चीज़ें हैं सब जुखाम खांसी में बहुत फ़ायदा करती हैं। ये मैंने एक तेज पत्ता लिया है, ये गुड़ लिया है, ये थोड़ा सा नमक लिया है, हल्दी लिया है। हल्दी आपके पास अगर गांठी वाली हो तो उसको पीस के डालें तो ज़्यादा फ़ायदा करेगी। ये मेरी पाउडर वाली है जो बाज़ार से लाते हैं पिसी हुई। ये हमने 8-10 तुलसी के पत्ते लिए हैं, 4 लौंग हैं, 1 इंच अदरक का टुकड़ा है और ये 8 से 10 काली मिर्च हैं। 2 हमने ये इलायची ली है हरी वाली। ये हमने कुछ टुकड़े लिए हैं दालचीनी के। तो अब हम चलते हैं इसे बनाने के लिए। तो ये मैंने फ्राई पैन लिया है, इसमें हम डालते हैं 2 गिलास पानी। ये हम बना रहे हैं केवल आधा गिलास के लिए। उतनी ही सामग्री लिए कि हम 2 गिलास पानी डालेंगे, मेरा आधा गिलास पकते पकते बचेगा। तो ये मैंने 1 गिलास पानी डाला और ये दूसरा गिलास। हमें बहुत ज़्यादा भर के नहीं लेना है, बस इतना ही लेना है। ये डाल दिया और अब हम गैस जला देते हैं और इसको पानी को उबाल आने देते हैं। तब तक हम इधर हम ये एक खलबट्टा लेते हैं और इसमें हम डालते हैं सबसे पहले अदरक के थोड़े टुकड़े कर लेते हैं ताकि चिटके ना मारे अदरक। ये डाल दिया और अब इसी में हम ये इलायची डाल देते हैं और ये काली मिर्च डाल देते हैं, लौंग डाल देते हैं और ये तुलसी के पत्ते डाल देते हैं और इनको अच्छे से हम कूट लेंगे। अच्छा सा महीन कूट लेंगे इसको हम। ये बहुत फ़ायदा करता है। सर्दी जब आती है, सर्दी हो या गर्मी, जब खांसी जुकाम होता है हम लोगों को, तो हम यही बना बना के पीते हैं तो आराम मिलता है बहुत। पानी में बढ़िया उबाल आ गया है, ये देखिए। गैस को स्लो कर देते हैं और हम ये डाल देते हैं। ये जो मैंने कूट के रखा है, ये देखिए बढ़िया सा कूट लिया है मैंने। सारी चीज़ें कूट के अच्छे से महीन हो गई हैं। ये इसमें डाल देते हैं और अब इसमें डाल देते हैं ये तेज पत्ता और ये गुड़। इसमें तुलसी का पत्ता लगा, ये गुड़ डाल देते हैं। गुड़ से इसमें मिठास आएगी और गुड़ भी गर्म होता है, आप सभी को पता है ये चीज़। और ये थोड़ी सी हल्दी डाल देते हैं, नमक डाल देते हैं। नमक से थोड़ा सा गले में नमक पानी पीने से वैसे भी आराम मिलता है, इसलिए नमक डाल रहे हैं। ये हम दालचीनी के टुकड़े डाल रहे हैं। हमने गैस को स्लो कर दिया है और अब इसको हम ढक देते हैं और पकने देते हैं जब तक कि ये आधा गिलास पानी ना रह जाए। इतना रह जाएगा तब हम गैस को बंद करेंगे। तब तक के लिए इंतज़ार करते हैं। तो पकते पकते 15 मिनट हो गए हैं। पानी को देख लेते हैं कि मेरा पानी कितना बचा है। तो अभी हमारा 1-1.5 गिलास तक है पानी। मैं धीमी आंच में इसको पका रही हूँ और इसको धीमी आंच में ही पकाना है ताकि इसका जो फ्लेवर है अच्छे से पानी में उतर जाए। तो इसको पकने देते हैं, ढक देते हैं। तो हम फिर से चेक कर लेते हैं। अब ये देखिए आधा गिलास रह गया है। इसको पकते पकते कम से कम 1 घंटा लग गए हैं। 2 गिलास पानी था, आधा गिलास रह गया। तो अब हम गैस को करते हैं बंद और इसको चलते हैं छानने के लिए। तो इधर हमने ये कप लिया है, हम इसी में इसको छान लेते हैं। ये देखिए कप मेरा बड़ा है, गिलास से नापें तो आधा गिलास पानी बचा है मेरा। तो ये मेरा सर्दी जुकाम का काढ़ा बनके तैयार हो गया है और ये पीने में टेस्टी भी लगता है। इतना कड़वा नहीं लगता क्योंकि मैंने इसमें गुड़ डाला है और नमक डाला है, तो टेस्ट इसका दुगना हो गया है। तो इस तरह आप भी बनाएंगे तो घर में बच्चे, बूढ़े, जो भी बीमार पड़े, मतलब खांसी जुकाम जिनको हो, गले में खराश होती हो, तो ये बना के पिला दें तो बहुत फ़ायदा मिलेगा उनको और टेस्ट भी आएगा। इसमें कोई मतलब कड़वा नहीं लगता है क्योंकि गुड़ डाला है, तो इसलिए कड़वा नहीं है। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिए एक बार मेरे तरीके से।
तो कैसी लगी हमारी रेसिपी? अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करना। हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल ना भूलना। मिलते हैं फ्रेंड अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।